देखो, भीड़ भाड़ वाले बाजार में आ गया है वो शरारती बंदर। बूढ़ा हंसते हुए कहता है, जो नाचेगा मिलेगा केला। दोनों बंदर मस्ती से नाचने लगते हैं। पूरा बाजार तालियों से गूंज उठता है। बच्चे उछल उछल कर हंस रहे हैं, मजा ले रहे हैं। अब बूढ़ा एक एक करके केले खिलाता है और बंदर और भी मजेदार स्टेप्स करते हैं। म्याऊ।